एक दिन एक किसान अपने खेत में काम कर रहा था। अचानक उसने देखा कि एक सुनहरी चिड़िया उसके खेत में उतर आई है। किसान को चिड़िया बहुत सुंदर लगी। उसने सोचा कि उसे पकड़ लिया जाए। किसान ने धीरे धीरे चिड़िया के पास गया और उसे पकड़ने की कोशिश की, लेकिन चिड़िया बहुत चालाक थी। वह किसान के हाथों से बचकर उड़ गई। किसान ने कई बार कोशिश की, लेकिन चिड़िया को पकड़ नहीं पाया। आखिरकार किसान को हार माननी पड़ी। वह वापस अपने काम में लग गया। कुछ समय बाद किसान को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने सोचा कि उसे चिड़िया को नहीं पकड़ना चाहिए था। वह एक स्वतंत्र पक्षी थी, उसे जंगल में उड़ने का अधिकार था। किसान ने चिड़िया को ढूंढने का फैसला किया। वह पूरे खेत में घूमा, लेकिन चिड़िया को कहीं नहीं मिला। आखिरकार वह एक बड़े पेड़ के नीचे पहुंचा। पेड़ के नीचे किसान ने चिड़िया को देखा। वह घायल थी। किसान ने चिड़िया को सावधानी से उठाया और उसे अपने घर ले गया। किसान ने चिड़िया का घाव साफ किया और उसे दवा लगाई। कुछ दिनों बाद चिड़िया का घाव भर गया। किसान को बहुत खुशी हुई। उसने चिड़िया को वापस जंगल में छोड़ने का फैसला किया। किसान चिड़िया को लेकर जंगल में पहुंचा। उसने चिड़िया को पेड़ की एक शाखा पर बैठाया और उससे कहा, अब तुम स्वतंत्र हो, तुम जहां चाहो जा सकती हो। फिर वह उड़कर दूर चली गई। किसान को बहुत खुशी हुई कि उसने चिड़िया की जान बचाई थी। निष्कर्ष, हमें सभी जीवों का सम्मान करना चाहिए और उन्हें उनकी मर्जी से जीने देना चाहिए।